नेचर विद बर्ड में खुश आमदीद देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं एक नई आपके लिए टॉपिक लेके आया हूँ। माशाल्लाह अच्छा टॉपिक है। आपने कॉकटेल ले लेना है। कॉकटेल जो परिंदा है अच्छा परिंदा है, ठीक है। आप कॉकटेल ले लें। कॉकटेल को आप हैंड टीम करने के लिए इसे थोड़ा सा अपने साथ फ्री रखें और हर टाइम इसको घुमाते रहें। जब आप घर में आएँ और इसे फ्री तरीके से घुमाएँ, ठीक है। एक अंगली के साथ दूसरी अंगली के साथ तीसरी अंगली, मतलब थोड़ा सा ये ट्रेन हो जाएगा। ट्रेन ऑन्स क्या है कि ये हैंड टीम हो जाएगा। तो हैंड टीम करने से आस्ता आस्ता आपके साथ हिल जाएगा और ये इसका खौफ जो है ना वो ख़त्म हो जाएगा। ये देखें अभी इसके अंदर कोई खौफ नहीं है, कोई डर नहीं है। नहीं तो वैसे परिंदे को अगर हाथ लगाएं तो वो काटना शुरू कर देते हैं, ठीक है। ये काटने वगैरह इसमें कोई मसला नहीं है। तो इसके साथ पहले तो बात यह है कि आप अपना खौफ ख़त्म करें, क्योंकि कुछ लोग जो हैं परिंदों को पकड़ ही नहीं सकते हैं। तो पहले अपना खौफ ख़त्म करना है, उसके बाद फिर परिंदे का खौफ ख़त्म होगा, ठीक है। तो अपना खौफ पहले ख़त्म करना है, ठीक है। तो अगली वीडियो में मिलते हैं अपना खौफ ख़त्म करके, तो फिर उसके बाद परिंदे का खौफ ख़त्म करेंगे। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।